দিল্লির বৈঠক শেষে মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মনের সবচাইতে গুরুত্বপূর্ণ বক্তব্য আজ দিল্লিতে বিশেষ বৈঠক অনুষ্ঠিত হয় যেখানে অবৈধ বাংলাদেশি অনুপ্রবেশ থেকে শুরু করে টিপ্রাসা একট প্রত্যেকটা বিষয় নিয়ে কি বললেন মহারাজ প্রদ্যুৎ দিল্লির বৈঠক শেষে দেখুন বিশেষ বক্তব্য অর হামনে কহা হ্যায় কি ত্রিপুরা মে হোনা চahiye হাম অর इलीगल माइग्रेशन को अलाउ नहीं कर सकते त्रिपुरा में नॉर्थ ईस्ट में अलाउ नहीं कर सकते और जैसा चल रहा है हमारे ईसीआई से हमारा आज पीटिंग हुआ है और हमने कहा है कि जैसे बिहार में एस हो रहा है वही चीज त्रिपुरा में होना चाहिए क्योंकि हम लोग और इलीगल माइग्रेशन को अलाउ नहीं कर सकते त्रिपुरा में नॉर्थ ईस्ट में अलाउ नहीं कर सकते और जैसा चल रहा है हमारे स्टेट में अगर इलीगल माइग्रेशन uh, चलते रहेगा तो ज्यादा दिन दूर नहीं है जब हमारे लोगों को अपना सर्वाइवल और एग्जिस्टेंस के लिए मांगना पड़ेगा तो मैंने हम लोग सब आए थे ECI, और हमने ये बात कहा है कि आप कुछ कीजिए वरना सिचुएशन हाथ से निकल जाएगा और अगर हाथ से निकल गया तो भविष्य में हमारे देश के लिए खतरा है हमारे लोगों के लिए खतरा है और हम लोग अपने हानि भुसा अपने को हम लोग उनके साथ गद्दारी नहीं कर सकते हैं इलीगल माइग्रेंट्स को आप डिटेक्ट कीजिए डिलीट कीजिए और डिपोर्ट कीजिए बांग्लादेश हम लोग इलीगल माइग्रेंट के संग हिंदुस्तान में और त्रिपुरा में उनको एक नहीं दे सकते ये आज बात तो देखिए हम लोग एक इंडिपेंडेंट पार्टी है कांग्रेस को अगर बात करना है कांग्रेस अपने तरीके से बात करेगा बीजेपी को बात करना है वो अपने तरीके से बात करेगा मैं टिपरा मोथा का फाउंडर हूं हम लोग टिपरा मोथा के लीडर्स हैं और हमको अपने के लिए बात करना है अपने देश के बारे में बात करना है अपने राज्य के बारे में बात करना है उसके लिए ना मुझे किसी से परमिशन चाहिए बात करने के लिए ना मुझे किसी से अनुमति चाहिए हमको लगता है कि हमारे लोगों के लिए हमको बात करना है तो इसके लिए हम लोग दिल्ली आए हैं और हम लोग बात करेंगे और बात अगर और भी बढ़ाना है तो और भी बात बढ़ाएंगे सुप्रीम कोर्ट जाना है तो सुप्रीम कोर्ट भी जाएंगे लेकिन इलीगल माइग्रेंट्स को त्रिपुरा में हम जगह नहीं दे सकते हैं जो गलती फिफ्टीज में हुआ सिक्सटीज में हुआ सेवेंटीज में हुआ नाइन्टीज में हुआ वो गलती हम लोग दो में पोलिटिकली और सोशली रिपीट नहीं करेंगे आपको क्या लगता है बिहार जैसा होगा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने हमारे मंत्री को हमारे एमएलए को हमारे लीडर्स को सबको कहा है कि एस आई आर जो बिहार में हुआ है वो पूरे इंडिया में होगा और उसमें त्रिपुरा में भी होगा ये बात मैंने नहीं कहा है चीफ इलेक्शन कमीशन ने कहा है सिर्फ मुझे नहीं कहा है, हम सबको कहापरासा अकॉर्ड अगर हुआ तो वेरी गुड अगर नहीं हुआ तो हम लोग सब एक मुद्दे में है कि हमने ये गवर्नमेंट में हमने बैठे थे क्योंकि तिपरासा अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट होना है अगर तिपरासा अकॉर्ड इम्प्लीमेंट नहीं होगा तो हमको भी विचार करना पड़ेगा कि हम कितने दिन गवर्नमेंट के संग बैठ सकते सीएल से हमारा आज मीटिंग हुआ है और हमने कहा है सुनिए মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মনের এক্সক্লুসিভ বক্তব্য দিল্লি থেকে তিনি দিল্লির বৈঠক শেষে গুরুত্বপূর্ণ কথা বলেছেন টিপ্রসা একক সহ এবং যারা অবৈধ বাংলাদেশী অনুপ্রবেশকারী ত্রিপুরায় রয়েছেন সমস্ত বিষয় নিয়ে তিনি বক্তব্য তুলে ধরেছেন অর্থাৎ কথা বলেছেন এবং টিপ্রসা একক যদি সম্পূর্ণ হয় তাহলে সরকারের সাথে থাকবেন নইলে কি হবে সেই বক্তব্য তিনি তুলে ধরেছেন এবং অন্যদিকে যে বিহারের যে সিচুয়েশান হয়েছে বিহারের যে পরিস্থিতি সেই পরিস্থিতির কথাও তিনি তুলে ধরলেন আগামী দিনে অর্থাৎ এই বছরের শেষের দিকে বিহারে নির্বাচন রয়েছে এবং ত্রিপুরা রাজ্যেও আগামী ছাব্বিশে অর্থাৎ দু হাজার ছাব্বিশে ভিলেজ কাউন্সিল এডেসি ইলেকশন রয়েছে এবং তার আগে অবৈধ বাংলাদেশি অনুপ্রবেশকারীদের এই দেশ থেকে বের করতে হবে তিপ্রাচার সব দাবি এবং ইলেকশন কমিশনের সাথে মিটিং ছিল এবং দিল্লিতে আরও গুরুত্বপূর্ণ মিটিং ছিল ত্রিপ্রাসা অ্যাকাউন্ট নিয়ে ত্রিপ্রাসা অ্যাকর্ডের কথাও তিনি তুলে ধরলেন এবং সমস্ত বিষয়গুলো তিনি সামনে এনেছেন আপনারা শুনলেন মহারাজ প্রদ্যুতের বিশেষ বক্তব্য আপনাদের কী মনে হয় জানাবেন কমেন্টস বক্সে ঠাকুর নিউজ ত্রিপুরা ওয়ান চ্যানেলের সাথে প্রতিটা আপডেট পেতে আমাদের চ্যানেলটি অবশ্যই সাবস্ক্রাইব করে রাখুন